अवज़ुन शेज़ीम बसमलर असल वरम्ह वर्क आप तमाम दोस्तों को आपके अपने यूट्यूब चैनल हिकमत और की में खुश आमदी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें आज का जो नुस्खा है वो पारे को क़ायम करने का है आज मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त आसान और होने वाला काम बताऊँगा पारे का लर्जा बनाएंगे आज था तो दोस्तों आपने करना क्या है कि एक किलो शोरे का तेज़ ले लेना है और आपने आधा किलो कास्टिक पत्री ले लेनी है एक किलो शोरे का तेज़ और आधा किलो आपने कास्टिक पथरी ले लेनी है इस शोरे के तजार में आपने थोड़ा सा गर्म करके वो जो कास्टिक पत्री है थोड़ी थोड़ी डाल कर आपने सारी की सारी उसको जजब कर लेनी है और इसको आपने चौबीस घंटे के लिए रख देना है जब 24 घंटे गुजर जाए तो 24 घंटे गुजरने के बाद आपने वो कास्टिक पत्री वाला जो तेज़ है शोरे का तेज़ है आपने उसको आग पर रख देना है अच्छा आग आपने दरमिया से रखनी है ना ज़्यादा तेज़ हो ना ज़्यादा काम हो और आप आपने क्या करना है कि बीस तोला पारा लेना है और जो आपने बनाई हुई है कास्टिक पतरी और शोरे के तेज़ से उसके अंदर बीस तोला पारा को डालकर आपने पकाना शुरू कर देना है पकाते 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 जब देखें कि आपका जो कास्टिक सोडा और जो शोरे वाला जो आपका रकब है जब आप देखें कि वो उसका पानी खुश्क होने लगा है तो आप पारे को निकाल कर चेक करें अगर तो आपका पारा मुकम्मल तौर तो पर पक चुका है तो वेल एंड गुड अगर आपको लगा है कि पारा अभी कच्चा है अभी नहीं पका तो फिर आपने क्या करना है कि आपने फिर से यही अमल दोबारा रिपीट करना है एक किलो शोरे का तेज़ लेना है फिर आधा किलो कास्टिक पत्थरी लेनी है और उसका आपने मुरक्ब बनाकर उस पारे को फिर से उसमें रख कर कम से कम आपने फिर उसको चौबीस घंटे के लिए फिर पकाना है मतलब तो पकाते वक्त आपने आग जो रखनी है ना धीमी रखनी है इतनी आग रखनी है जैसे रोटी पकाते हैं ना हम आग रखते हैं गैस के ऊपर उससे थोड़ी कम होनी चाहिए ज़्यादा ना हो बल्कि उससे थोड़ी कम आग होनी चाहिए फिर उससे क्या होता है कि इसकी पकाई जो होती है ना अच्छे तरीके से होती है तो उसको जब आप दोबारा अमल दोहराएंगे तो अब आपके पास जो पारा बनेगा वो यकीन जने मुकम्मल तौर पर कायम और लर्जा होगा लर्जा व पारा होगा और बंद आग पे कहीं भी नहीं जाएगा तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है इंशाल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए दीजिए अपने भाई को इजाज़त अल्लाह हाफिज़